दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि दूसरों को उबासी लेते देख हमें भी उबासी क्यों आती है? यह कोई जादू नहीं है, बल्कि यह दुनिया का सबसे तेज फैलने वाला संक्रमण माना जाता है। चलिए टेस्ट करते हैं। क्या मुझे देखकर आपका मन भी उबासी लेने का किया? हमारे दिमाग में मिरर न्यूरॉन्स होते हैं जो दूसरों की हरकतों की नकल करने के लिए बने हैं। यह न्यूरॉन्स हमें दूसरों का दर्द और भावनाएं समझने में मदद करते हैं। इसे सहानुभूति कहते हैं। सिर्फ इंसान ही नहीं, कुत्ते और बंदर भी अपने दोस्तों को देखकर उबासी लेना शुरू कर देते हैं। क्या आपने उबासी ली? कमेंट में बताओ। और सोने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। गुड नाइट।